हेलो मेरे प्यारे सब्सक्राइबर्स, आप सब मजे में हो। और आज हम अबे यार शकल तो नहीं छुपाओ, मैं की किस तरह फाल। आज दोस्तों हम अभी बागान घूम रहे हैं। छोटा सा राइड, मतलब बोर हो रहे थे घर पे बैठे बैठे, इसलिए अभी ले चलते हैं आप लोगों को। मेरे साथ बने रहिए लाहौरा। देखो मैं फोन पे बैठा हूँ, बहुत डर लग रहा है क्योंकि आगे कीचड़ है और सब तरफ कीचड़। ये बारिश का वेदर में बहुत ही दिक्कत होता है घूमने के लिए, मगर क्या करें, मन कर रहा है तो हम निकल पड़ा। अरे दोस्तों, घूमते घूमते बारिश आने लगा यार। यहाँ पे ब्रिज बहुत खतरनाक तरीके से टूट चुका है। यहाँ पे हम अभी रूल तोड़ने वाले हैं। क्या बोला तूने? उसके अंदर देखो गाइस, बहुत डैमेज दिया है। एक पैर भी वहाँ से गिर के नदी में, मतलब देखो यहाँ का पानी। नहीं, साइकिल ही बहुत अच्छा है। की बोलছে? कुछ नहीं यार, तो कान पे फुसर मत किया करो ना। क्या बोला तूने? दुख लगता है भाई लोग। गजब बेइज्जती है। तो अवस्था शेष हो गया। हाँ हो कर रहे, इतना जोर से सांस फेंक रहे, मतलब कुछ भी यार। अरे भाई इसका बात नहीं सुनना, ये झूठ बोल रहा है। तेरे में एनर्जी खत्म हो गई, इसको कोई मेडिकल दिया यार, कोल्ड ड्रिंक। क्या बोला तूने? नया से मतलब ये किया है, बहुत बड़ा इलाका है। अब ये दूसरा राइडर बहुत थक चुका था, इसलिए ये चलाएगा अभी ये वाला राइडर बहुत तगड़ा लग रहा है यार, गजब चला रहा है यार, मजा आ रहा है। आगे तरफ देखो, ये ड्राइवर अच्छा यार, वो तो कांडू था। मेरे को बहुत टाइट से पकड़ना पड़ेगा, मैं कितना जोर से पकड़ रहा हूँ। वाह, इसका व्हील देखो तो गजब। बारिश बहुत आ रही है। बारिश बहुत जोर से, इसलिए हमने
मस्त है और एंजॉय करें अपना दिन। थैंक यू।